चौदह तबकान का खंडन श्री गुरु नानक देव साहिब जी तुर्किस्तान की राजधानी इसतंबोल यूरोप वालों परतते समा अर्जरुम मूसल दजला इतादे नगर वालों होंद हुए इराक की राजधानी बगदाद पहुंचे आप जी ने नगर के फुलवाड़ी डेरा लगा लिया दूजे दिन सूरज उदय होने वालों पूरब फजर प्रभात की नमाज के समय बहुत ऊंचे आवाज़ में मिठी और सुरीली संगीतमय आवाज़ में प्रभु वड्याई कीर्तन शुरू कर दिता जदों ये मधुर मधुरबाणी एकांत के समय नगर में गूंजी तगरवासी सतबद रह गए क्योंकि उनहान ने अजि सुरीली संगीतमय आवाज़ पहला कदे सुनी नहीं सी नज़दीक ही मकामी फकीर पीर बहलोल जी की खानका यानी आश्रम सी गुरुदेव की आवाज़ आजान यानी मूलला बांग समझ के वह बहुत प्रभावित होए पर नगरवासी इस अनोखी संगीतमय आजान बंग वालों नाखुश सन ਉਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਮੰਨਣਾ ਸੀ ਕਿ ਜਦੋਂ ਸ਼ਰਹਾ ਵਿੱਚ ਸੰਗੀਤ ਹਰਾਮ ਹੈ ਤਾਂ ਆਜ਼ਾਨ ਲਈ ਸੰਗੀਤ ਦਾ ਪ੍ਰਯੋਗ ਕਿਉਂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਪਰ ਬਾਤ ਹੁਣ ਉਤੇ ਕੌਤੂਹਲਵਸ ਵਿਅਕਤੀ ਸਾਧਾਰਨ ਗੁਰੂਦੇਵ ਜੀ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨਾਂ ਨੂੰ ਆਏ ਕਿ ਵੇਖੋ ਕੌਣ ਹੈ ਜੋ ਬਗਦਾਦ ਦੇ ਇਸਲਾਮੀ ਸ਼ਾਇਰ ਜਿੱਥੇ ਸ਼ਰਹਾ ਦਾ ਪੂਰਨਤਾ ਜਾਂ ਪਾਲਨ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਵਿੱਚ ਨਵੀਂ ਢੰਗ ਦੁਆਰਾ ਆਜ਼ਾਨ ਕਰਦਾ ਹੈ ਜਦੋਂ ਜਨਤਾ ਦੇ ਬਹੁਤ ਸਮੂਹ ਨੇ ਗੁਰੂਦੇਵ ਜੀ ਨੂੰ ਕੇਰ ਲਿਆ ਉਸ ਸਮੇਂ ਗੁਰੂ ਜੀ ਰੱਬ ਦੀ ਅਨੰਤਾ ਅਤੇ ਮਹਾਨਤਾ ਦੇ ਗੀਤ ਗਾਣ ਵਿੱਚ ਵਿਅਸਤ ਸਨ गुरु जी गा रहे सन पाताला पाताल लख आ गासा आगास ओलक एक बात सहस अठारह बा तातु लिखा हुए तत्ता लिखे लिख लिख विनासो नानक वडा आखिये आपे जाने आपो जपो जी साहिब अंग इसका मतलब हेठां है भाई मरदाना जी दे मधुर संगीत अते आप जी की मिठी आवाज साधर ने जो हरिजत सुनयांत्र लीन होके सु ही रह गए कुछ एक कट्टरपंथियों ने इस घटना की सूचना उथे देखने खलीफे दिखी जिन्हें तुरंत आदेश दिता कि अजिहे व्यक्ति संसार कर दियो अर्थात पत्थर मार मार के मौत शया उत्ते लिटा दू गुस्सावर पीर जदों हथ पत्थर लिए गुरुदेव जी के सामने पहुंची उस समय कुछ बदमान व्यक्ति गुरुदेव जी वालों इस विषय सलाह मशवरा कर रहे सन उन्होंने पीर दस्तगीर का पुत्र भी संबलित सी उन्होंने पूछया कि तुम्हें अपने कलाम विच अनेक पताल बिला अते अनेक आकाशा का वर्णन किया है पर इस्लामी विश्वास के अनुसार पूरे ब्रह्मांड विच केवल सत्त आकाश के सत पताल बिला चौदह तबक हैं शरह शरहा विरुद्ध गलत व्याख्या क्यों गुरुदेव ने उचित समा जान के अपने द्वारा गाई गई बाणी की व्याख्या करनी शुरू कर दी आप जी ने कहा कि मनुख की बुद्धि सीमित है वह अपनी छोटी बुद्धि अनुसार विशाल प्रभु की पूर्णतया व्याख्या नहीं कर सकता क्योंकि प्रभु आनंद है उसनू ग्ञान बुद्धि दीमावान बंध्या नहीं जा सकता वह बेअंत है उसके विशाल अनंत रूप में सीमावान बंधना उसका निरादर ही नहीं उसकी अधिकता चुनौती देना भी है जिथे तक रागते संगीत प्रश्न है उसके उचित प्रयोग नहीं समझ के कारण ही प्रांतियां पैदा हुई हैं इसनों हराम कहा गया है जेकर राग और संगीत की वह किस्म प्रयोग में लियावो जिस दे सुनन करन मातर वलों मन शांत हों कदाचित हराम नहीं हो सकता क्योंकि उस दे द्वारा खुदा की तारीफ होंगी है जिस संगीत वालों प्रभु भगती की प्रेरणा मिले उसकी मनाही करना रब भगती वालों मुंह मोड़ना है सारे राग अते गीत संगीत मनुख दहीन परवरती यान नहीं उभार रब भगती जेकर संगीत का प्रयोग किया जाए तो साधारण मनुख भी अपने आप नब के ने जा सकता है मनुखता मनुख राग पत्थर भी पिघला दिता है राग आत्मा का भोजन है रागे जेकर रब की वड्याई का समिश्रण कर दिता जाए तो राग पवित्र पूजनीक हो जाता है गुरुदेव जी द्वारा की गई इस व्याख्या उत्ते पीर दस्तगीर दे बेटे ने सहमति जाहिर की पर उसने प्रश्न किया आजान वांग प्रभातकाल दिती सी, अपूरन सी। उस आप जी ने मुहम्मद रसूल लीला क्यों नहीं उच्चारण किया जवाब विच गुरुदेव ने कहा कि मैं अपनी भाषा भी कहा सी कि रब महान है अर्थात अलाहू अकबर पर मुहम्मद उसके मात्र प्रतिनिध हैं नहीं कहा इसलिए कि जदो रब महान है तो उसके प्रतिनिधि समा समा उत्ते इस संसार आए हैं और भविख भी आहे अथ नबी रसूल पैगंबर इस धरती उत्तर नवी किताबा नवे विधान लैके आए हैं और आते रहें इस व्याख्या सुन के वह गुस्सावर भीड़ भी शांत हो गई जिसके हथि पत्थर सन जो कि खलीफे के आदेश उ गुरुदेव में मौत के काट उतारण आए सन इस तरह के अनोखी घटनावान विशाष सुन के खलीफा भी आप मौजूद होके गुरुदेव वालों ज्ञान चर्चा कर लगा उस सभा पीर दस्तगीर अते पीर बहलोल जी भी संबलित होए गुरुदेव ने उन्हों मन अपनी दलील शक्ति वालों मोह लिया और निरुत्र करके अपना साथी बना लिया कुछ दिन उथे रुक के गुरुदेव जी ईरान देश प्रस्थान कर गए